अल्लाह जो दे रहा है वही मेरे लिए बेहतर है। आज अल्लाह से अर्ज करो, अल्लाह हम तेरे फैसले पर राजी हैं, तेरे तमाम फैसलों पर राजी हैं। अल्लाह आज तक अगर कोई नाशुक्री करती है हमें माफ कर दे। अगर आज तक तेरे किसी फैसले पर हमने एतराज कर दिया है, ये मालिक माफ कर दे, हम तेरे बंदे हैं, हो गई गलती। आज वादा करते हैं मौला तेरे हर फैसले पर राजी रहेंगे। अल्लाह तुझसे मोहब्बत करेंगे, तुझसे मदद मांगेंगे और तुझ पर तवक्कुल करेंगे। आज अपने रब से जिस दिन ये वादा आपने कर